me and how do you get benefited once you take subscription and become a part of our learning community. So there you go. So as I told you, this is the platform where we help you crack CBSE class 12th with the help of the top educators that we have. आपको करना क्या है? You have to get subscription. आपने subscription लेना है. उस subscription के the top educators that we have. आपको करना क्या है? You have to get subscription. आपने subscription लेना है. We have daily live classes, live test quizzes, structured courses, unlimited access. So daily live classes क्या है? Daily live classes है जैसे मेरा है, मेरा week में say 3 to 4 times I take daily live classes 10 p.m. at night. तो एक तो मेरी ये YouTube की class हो गई, जहाँ पे आप मेरे से live discussion कर सकते हो. I am waiting for more friends of yours. अपने friend को message कीजिए, उनको बुलाइए that we have started the class. तो लाइव क्लासेस में आप इंटरैक्ट करते हो, डिस्कशन करते हो. अभी आप मुझे आप मेरे चैट बॉक्स में क्वेश्चन लिख के भेजिए एंड आई रिप्लाई एंड देन वी कैन डिस्कस एंड क्लियर योर डाउट्स आल्सो. लाइव क्लासेस जो होता है उसमें हम आपको आंसर करने का चांस देते हैं. यू विल गिव आंसर पोल्स एंड देन वी हैव लाइव टेस्ट एंड क्विजेस. इसमें क्या होता है? तो बेटा लाइव टेस्ट और क्विज एक तरीका होता है आपके परफॉर्मेंस को असेस करने का, हेंस आपके प्रिपरेशन को असेस करने का. वी असेस योर प्रिपरेशन, आपकी प्रिपरेशन कितनी हुई है, कहां तक हुई है एंड व्हाट एल्स इज लेफ्ट देयर. हम सारी चीजों को असेस करेंगे. एवरीथिंग विल बी कम्युनिकेटेड टू यू. यू विल गेट ऑन द स्पॉट मार्क्स आल्सो थ्रू मॉक टेस्ट एंड क्विजेस एंड देन यू विल बी एनालाइजिंग. बेसिकली वी गिव यू अ चांस टू एनालाइज वेयर यू स्टैंड सो दैट आप फर्दर और मेहनत करें और बेस्ट रिजल्ट मिले आपको. And then next we have structured courses. Structured courses क्या है? So what we do, हमारा syllabus जो है आपके लिए वो बिल्कुल it is in line with your board examination paper. There wouldn't be anything that we are skipping out. In fact, we are giving you additional information and knowledge also. So आप कहीं और से कुछ और पढ़ने की जरूरत नहीं आएगी. Everything is there with you, within your access. We have unlimited access for you. आप एक बार subscription लें, you just take subscription for once and then you get access to all our live and recorded classes. So we'll have recorded classes, we have marathon also. वहाँ पे आप test में appear कीजिए, live test में appear कीजिए and see what you score. You can compete with your fellow classmates as well. We have live classes, जैसे मैंने आपको बोला mine is 10 p.m. every night and then we have these teachers for you, these educators for you, जो live classes depending on the subject they conduct live classes and session. You can interact with them also and just by taking one subscription. We have a comprehensive syllabus which is covering maths, physics, biochemistry, economics, whatever science stream का subjects हैं आपके, हम सारे cover करें plus the second paper that you have, we are covering that also. How do you get in touch with us? So this is on the screen, you can see you have to install the Unacademy learning app. आपने Unacademy learning app install करना है. उसके बाद this thing will flash on your mobile screen. So further you can see what all things we are offering. We are offering 30 plus hours of live sessions every day. We have structured courses in English and Hindi, 14 plus top educators, and then we have new courses being published every month. So these are the facilities that we are providing you. Once you are in our learning community team, तो हम आपको ये सारी चीजें देते हैं. Then what you have to do, you just have to get a subscription. And we don't stop here only. We are available also on Telegram app. Telegram app आप download कीजिए अपने device में. The link which you see here, आप link को यहाँ पे डालेंगे. उसके बाद इस लिंक को टाइप करने के बाद क्लिक ऑन ज्वाइन एंड देयर यू आर गुड टू गो विद अस. सो टेलीग्राम में वी विल प्रोवाइड यू लाइक टेस्ट पेपर, स्टडी मटेरियल्स, नोट्स, एवरीथिंग व्हिच आर डन विद बाय दीज टीचर्स. वी हैव मुकेश कुमार सर, भारत सर, दीपक सर, वी हैव उमा. दीज आर द टीम दैट इज वर्किंग फॉर द बेटरमेंट ऑफ द स्टूडेंट एंड हेल्पिंग देम कंप्लीट देयर सिलेबस. तो आइए आप इनकी टीम के पार्ट बनिए एंड बिलीव मी यू विल फाइंड अ डिफरेंस. एंड हाउ डू यू गेट द सब्सक्रिप्शन? सो डाउन बिलो ऑन द स्क्रीन यू विल फाइंड YAMINI1. सो दिस इज माय रेफरल कोड. वी सजेस्ट दैट यू टेक 12 मंथ्स कोर्स. इसका सब्सक्रिप्शन लीजिए आप विच कॉस्ट 12,500. बट व्हेन यू यूज दिस रेफरल कोड ऑफ माइन, यू पुट इट हियर,
एंड दिस रेफरल कोड इज गोइंग टू गेट यू 10% डिस्काउंट. आपको 10% डिस्काउंट मिलता है. सो इवेंचुअली यू आर गोइंग टू पे 11,250 ओनली. इतना पे कीजिए, यू गेट 12 months, बिकॉज बोर्ड है, एक साल का है. आपने जो भी पहले मिस किया है, यू विल नॉट हैव टू रिग्रेट, बिकॉज सारी चीजें आपको इस प्लान के थ्रू मिल जाएंगी. वॉट एवर हैज बीन टॉट बिफोर, वो सारी चीजें भी आपको मिल रही हैं. सो गो फॉर दिस 12 months का कोर्स एंड प्रिपेयर फॉर योर बोर्ड एग्जामिनेशन फ्रेंड्स. ओके, इंग्लिश कोड. You know me that I teach you English code. So, abhi tak, so far what have I taught you? I have taught you everything that is related to syllabus of class 12 for the session 2020 and 2021. इसमें बहुत सारी चीजें CBSE ने कट डाउन करी थी बिकॉज पैंडमिक की वजह से पढ़ाई प्रॉपर नहीं हो पाई थी. सो CBSE ने सिलेबस में कट डाउन किया है ना. Yes, किया है सिलेबस में कट डाउन. सिलेबस में कट डाउन करने के बाद जो भी चीजें आपके टॉपिक्स हैं, पार्ट ऑफ सिलेबस है, जो कि आपको बोर्ड एग्जामिनेशन में इस बार पूछी जाएंगी, वी हैव केटर्ड एक्सक्लूसिवली टू दैट. इट डजंट मीन कि जो बाकी के जो टॉपिक्स छोड़े गए हैं दैट आई विल नॉट कवर, वी विल कवर दैट ऑल्सो, बट हम पहले उस पर फोकस करेंगे जो आपके बोर्ड के एग्जामिनेशन में आएगा. लाइक आई टोल्ड यू, वी हैव अ प्रॉपर स्ट्रक्चर्ड कोर्स. तो हमारे कोर्स में मेन फोकस इज टू टेक टॉपिक्स जो आपके बोर्ड एग्जामिनेशन में आएंगे. ओके, सो फार आई हैव डिस्कस्ड अनसीन पैसेज. आपके साथ मैंने अनसीन पैसेज डिस्कस किया है. उसके बाद फिर मैंने आपके साथ में लिटरेचर में क्या आएगा, फ्लेमिंगो से कैसे क्वेश्चंस आएंगे, विस्टास से कैसे क्वेश्चंस आएंगे, मैंने वो आपके साथ डिस्कस किया था. राइटिंग स्किल आपका कितने मार्क्स का होगा और उसका बाइफर्केशन क्या है, द डिविजन ऑफ मार्किंग, दैट ऑल्सो आई हैव डिस्कस्ड विथ यू. सो फॉर दैट यू विल फाइंड, ये जो मेरा स्क्रीन आपको दिख रहा है, इस पे व्हेन यू स्क्रोल डाउन, तो आपको स्क्रोल डाउन करने पे यू विल फाइंड माय नेम YAMINI, डॉक्टर यामिनी सिंह के नाम से यू विल फाइंड अ लिंक. यू हैव टू क्लिक ओपन एंड यू विल डायरेक्टली रीच टू द पेज जहां पे कि मैंने जितने भी क्लासेस लिए हैं, जो भी टॉपिक्स मैंने डिस्कस किए हैं, वो सारे आपको ऑटोमेटिकली यू रीच टू दोज पेजेस. लिंक पे क्लिक कीजिए एंड यू विल रीच एंड यू कम टू नो व्हाट ऑल टॉपिक्स आई हैव कवर्ड सो फार. बेटा जाइए, उसको देखिए एंड डू लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब, गेट मोर फ्रेंड्स. हम और भी बड़ी क्लासरूम बना के साथ में पढ़ेंगे एंड आई एम प्रॉमिसिंग यू इट इज गोइंग टू बी वेरी इंटरेस्टिंग. ओके, नेक्स्ट. सॉरी, सो लाइक आई वाज डिस्कसिंग, इंग्लिश कोर में हमने अनसीन पैसेज किया था. देन वी हैड मूव्ड टू राइटिंग स्किल्स आल्सो. राइटिंग स्किल्स में मैंने लास्ट क्लास में, लास्ट वीडियो में डिस्कस किया था आप लोगों के साथ में बिजनेस लेटर, टाइप्स ऑफ लेटर आई वॉज डिस्कसिंग, बिजनेस लेटर, ऑफिशियल लेटर, लेटर टू द एडिटर एंड जॉब एप्लीकेशन. और फर्दर क्या होता है, इस बार बोर्ड में आपके जॉब एप्लीकेशन और लेटर टू द एडिटर पे फोकस है. इस तरह के ही क्वेश्चंस आएंगे. एनी ऑफ यू विल बी गिवन चॉइस, आउट ऑफ दीज टू यू हैव टू अटेम्प्ट एनी वन. सो इन माई प्रीवियस वीडियो, इफ यू रिमेम्बर, नहीं देखा है तो जाके देख लो, ठीक है. सो उसमें क्या था कि हमने लेटर टू द एडिटर का डिटेल डिस्कशन किया था. टुडे आई एम गोइंग टू डिस्कस जॉब एप्लीकेशन. एवरीबडी नोज व्हाट इज अ जॉब एप्लीकेशन. लिखो भाई, चैट बॉक्स में लिखो, आई एम वेटिंग. जॉब एप्लीकेशन क्या होता है? ओके, जॉब एप्लीकेशन इजी है, इजी टू अंडरस्टैंड. वो ऐसे एप्लीकेशन होते हैं जो आप किसी भी ऑर्गेनाइजेशन इंस्टीट्यूशन को देते हो व्हेन यू आर सीकिंग अ जॉब. ट्वेल्थ में आ गए हो, आपने करियर शेप करना है, इसके बाद आप कॉम्पिटेटिव एग्जाम्स के लिए अपेयर करेंगे और फर्दर वर्ल्ड में जाएंगे. बड़ी सी दुनिया है, बहुत सारी अपॉर्चुनिटीज है, उस अपॉर्चुनिटी को सीक करने के लिए एक प्रॉपर तरीका होगा, है ना. तो उस तरीके में एक है जॉब एप्लीकेशन. लेट्स सी हाउ डू वी गो अबाउट इट. ओके, सो बिफोर आई स्टार्ट टीचिंग जॉब एप्लीकेशन में क्या होता है, कैसे करते हैं, कैसे नहीं करते हैं, देयर इज अ स्मॉल वोकैबुलरी ऑन योर स्क्रीन. जॉब एप्लीकेशन में ये सारी चीजें, जब आपको बोर्ड में क्वेश्चन पेपर दिया जाएगा उसमें ये सारे वर्ड्स होंगे. सो बी श्योर कि आपको पता हो. ओके, वी हैव अ क्वेश्चन हियर. विस्टास का क्लास होगा पर बाद में होगा.
Yes, we'll have. हम करेंगे और भी क्लासेस अटेंड कर रहे हैं. There's a screen in front of you. Please go through the screen. In the meantime, I'll just answer these questions. Okay. So applicant. So when you go through the question, जो आपका letter writing का question होगा related to job application, उसमें से इनमें से कुछ एक words आएंगे. Okay. और जब मैं डिस्कस करूंगी उसमें भी ये वर्ड्स आएंगे. तो आई गिव यू ब्रीफ डिस्क्रिप्शन ऑफ द वर्ड. जैसे है एप्लीकेंट, तो एप्लीकेंट कौन होता है? जो अप्लाई करता है वो एप्लीकेंट होता है. अ पर्सन हु अप्लाइज फॉर अ जॉब, ही बिकम्स एन एप्लीकेंट. वो एप्लीकेंट होता है. जैसे आप हो जाओगे, अगर मैंने कहीं किसी ऑर्गेनाइजेशन इंस्टीट्यूशन में अप्लाई किया है जॉब के लिए, तो आई एम एन एप्लीकेंट. एम्प्लॉय, एम्प्लॉय कौन होता है? Okay, hopefully you. An employee is a person who works for a company, a successful applicant. तो first stage आपका है applicant का, जहां पे आपने apply किया है, isn't it? जहां पे आपने apply किया job के लिए. Second stage क्या होता है? जब आपका application accept हो जाता है, you are done with the interview, you are selected and you have joined that company. So you have joined that company under the name of employee. आप उस कंपनी के employee हैं. Next, employer. The company or person whom you will work for. So आप जिस किसी भी कंपनी के साथ या जिस किसी भी आदमी के साथ, जिस किसी भी पर्सन के साथ आप जॉब करेंगे, that will be your employer. Okay? Job application. A form employees use to ensure they have the same information from every applicant. So there are forms जो कि अपने तरफ से ही job application forms issue करते हैं. When you click on the website of few organization and forms, you'll find कि career वाले जो section होता है उसमें there is form already. ठीक है, तो वहां पे form होता है. You have to either download या फिर आप उसको direct online fill कर सकते हैं. ठीक है, any applicant who is seeking job can click on this form, open it, fill the information. उसमें आप अपना CV upload करते हैं, photos डालते हैं and then you send it or post it. Okay, then cover letter. A cover letter provides additional information on which your skill and qualification for the job for which you are applying is mentioned. क्या होता है cover letter? Cover letter जो होता है उसमें आप लिख के बताते हो कि जो भी इन्फॉर्मेशन कंपनी को चाहिए, यू आर मीटिंग दोज क्राइटेरिया. फिर उसके साथ आप क्या क्या पेपर या डॉक्यूमेंट अटैच कर रहे हो, ऑल दीज डिटेल्स आर देयर इन द कवर लेटर. ठीक है बेटा, समझ आई? ओके, यस, कवर लेटर हो गया हमारा. ना, वी आर डन विद आवर कवर लेटर. देन वी कम टू रिज्यूमे. A document that highlights you, your skills and abilities. हर job application के साथ cover letter तो होता ही है. Next following it is resume. Resume में क्या होता है? Resume आपके qualifications, आपके skills, आपके hobbies, आपकी abilities, आपका work experience. So a resume discusses all these things. Got it? Okay. Then interview. A formal meeting between you and the potential employer where you talk about your qualifications for the job. So this is the last stage before you get selected in any organization. Interview ke bhi bahut different se forms hote hain. So I'll give you a just rough idea ki interview mein kya hota hai. Waise ek general idea hota hai hum logon ko. Formal si meeting hoti hai और वहां पे आप अपने एम्प्लॉयर के साथ इंटरैक्ट करते हो. द एम्प्लॉयर विल मीट यू, वो आपसे इंटरैक्ट करेगा. वो ये देखना चाहेगा दैट द पोटेंशियल दैट ही इज लुकिंग फॉर इन एन एम्प्लॉय, वेदर इट इज देयर इन हिम और हर और नॉट. ओके, और जो क्वालिफिकेशंस के बारे में आपने अपने लेटर में बात किया था, आर यू मीटिंग दोज क्वालिफिकेशंस और नॉट. सो दीज आर द फ्यू थिंग्स दैट यू नीड टू टेक केयर ऑफ एंड यू नीड टू अंडरस्टैंड. इन सारे टर्म से आपका अक्वेंटेड होना बहुत जरूरी है. Breakup of 6 marks for class 6. So till last year it was कितने marks का था? ये आपका last year तक ये 6 marks का था. ठीक है, उसके बाद क्या हुआ? इस session के लिए it has become 5 marks. ठीक है, ये आपका 5 marks का हो जाता है.
दिस इज 1920 2020 का जो ब्रेकडाउन आया है उसमें ऐसा है. ओके और फॉर्मेट कैसा होता है, इसमें क्या क्या चीजें होती है सेंडर्स. सो हियर ऑन दिस पेज आई विल बी डिस्कसिंग यू द टोटल मार्क्स और उसका ब्रेकडाउन कैसे कैसे होता है वो चीज हम डिस्कस करते हैं. सो द फर्स्ट थिंग इज फॉर्मेट. फॉर्मेट में क्या आएगा, सबसे पहले सेंडर्स एड्रेस. सेंडर मतलब आप जो कि चिट्ठी लिख रहे हो, लेटर लिख रहे हो, यू आर द सेंडर. सो इट विल हैव योर एड्रेस. सो व्हाट हैपेंस इन योर बोर्ड पेपर, देयर आर फ्यू इन्फॉर्मेशन व्हिच आर ऑलरेडी गिवन. सो यू हैव टू स्टिक टू दैट इन्फॉर्मेशन. सेंडर्स एड्रेस इज ऑलवेज गिवन. सो बेटा प्लीज ध्यान रखिएगा कि एड्रेस जो होता है वो आप अपना ओरिजिनल एड्रेस बिल्कुल भी नहीं लिखेंगे. यू विल राइट द एड्रेस व्हिच इज गिवन देयर इन द क्वेश्चन पेपर, आप वो लिखेंगे. ओके, देन यू हैव डेट. डेट होता है एक हाइपोथेटिकल डेट लिखिएगा आप. ठीक है, रिसीवर्स एड्रेस, जिसको आप लेटर लिख रहे हैं दैट इज गोइंग टू बी द रिसीवर, उनका एड्रेस लिखेंगे. दैट दिस ऑल्सो इज गिवन इन द लेटर, ये भी आपका लेटर में होता है. ठीक है, ये भी आपके लेटर में होता है. सब्जेक्ट और हेडिंग, आपका जो क्वेश्चन पेपर है उसमें आपको उस क्वेश्चन में, उस पर्टिकुलर क्वेश्चन में यू विल हैव टू लुक फॉर द सब्जेक्ट और द हेडिंग, वो वहीं से निकल आता है. यू डोंट हैव टू कॉपी द एंटायर पैराग्राफ. शॉर्ट में जो आपका क्वेश्चन पेपर आ रहा है, डू नॉट राइट डाउन द एंटायर क्वेश्चन. बी स्मार्ट, यूज योर ब्रेन और सब्जेक्ट और हेडिंग को आप उसमें से फिल्टर आउट कीजिए और लिखिए. सैल्यूटेशन, सैल्यूटेशन इज, सैल्यूटेशन क्या होता है, सैल्यूटेशन जो हम डियर सर और मैम बोलते हैं दैट इज योर सैल्यूटेशन. सो इन केस यू डोंट नो कि आप किसको लिख रहे हो, यू डोंट नो द जेंडर, इट कैन ऑलवेज बी सर ऑब्लिक मैम. एंड देन यू हैव कॉम्प्लीमेंट्री क्लोज. सो दिस बिकम्स द पार्ट ऑफ योर फॉर्मेट. कॉम्प्लीमेंट्री क्लोज होता है जो आप लिखते हो ना, योर्स सिंसियरली, वो आपका कॉम्प्लीमेंट्री क्लोज होता है. ओके, इस पूरे डिस्कशन में, आज के पूरे क्लास में मैं आपको जगह जगह पे बता दी जाऊंगी कि कहां पे क्या एरर करते हैं लोग. ठीक है, उस पे भी आप ध्यान रखेंगे. ओके, देन यू हैव कंटेंट. कंटेंट आपका 2 मार्क्स का, फॉर्मेट आपका 1 मार्क का है, कंटेंट आपका 2 मार्क्स का हो जाएगा. एंड देन एक्सप्रेशन विल बी ऑफ 2 मार्क्स अगेन विच इज डिवाइडेड इन टू one one each. One is grammatical accuracy, appropriate word and spelling, and second is coherence and relevance of ideas and style. So here what it means is ki aapka jo ideas jo aap put kar rahe hain that has to be in sync with the question. Jo question aapse mang raha hai, aapke ideas jo aap likh rahe ho usse connected hona chahiye. Aisa nahi hai ki connection of thoughts hi nahi hai ya ideas aapke hai hi nahi wahan pe, you're just filling the paper. Don't do that. Then style has to be smooth. Usme aap koi compromise mat kijiyega. Grammatical accuracy is related to your grammatical knowledge. Aapka language pe hold hona chahiye. Gadbad grammar mat rakhiyega, you'll be losing marks. Appropriate word and spelling. Please be very particular of spelling because spelling ke bhi marks kaate jaate hain. So these are the things. And your content here. Aapka content is the body of the letter which needs to have paragraph. Beginning, middle एंड एंड. बिगनिंग में यू आर इंट्रोड्यूसिंग द टॉपिक, है ना. बिगनिंग जब देते हो तो आपको टॉपिक को इंट्रोड्यूस करना है. ठीक, उसके बाद मिडिल होगा, सेकेंड नेक्स्ट पैराग्राफ में मूव कीजिए आप. नेक्स्ट पैराग्राफ में आपने टॉपिक को इंट्रोड्यूस कर दिया, अब उस टॉपिक से रिलेटेड आपको अपने बारे में बताना है. एंड एंड विल बी समिंग अप ऑफ एवरीथिंग. ऑल राइट, एंड दिस लेटर इज जनरली बिटवीन 150 to 200 वर्ड. इसका वर्ड लिमिट होता है जो आपके क्वेश्चन पेपर पे होगा. We'll discuss this further. What is job application letter? ये क्या है? Job application letter is sent or uploaded together with your resume when you apply for a job. Okay? ये तब होता है. The purpose of job application letter. Purpose क्या है इसका? The purpose of job application letter is as an explanation to your employers why you are qualified for the position, why you should be shortlisted for an interview. So iske do kaam hote hain. Theek hai, to kya hua, purpose kya hua aapka? Yes, I am waiting. Likhiye. Bataiye mujhe, what is the purpose?
ओके ओके तो पर्पस आपके एप्लीकेशन लेटर का ये होना चाहिए, इट शुड बी एन एक्सप्लेनेशन टू योर एम्प्लॉयर्स, जिसके यहाँ आप नौकरी ढूंढ रहे हैं उनके लिए एक्सप्लेनेशन होना चाहिए. यू नीड टू एक्सप्लेन कि वाई यू आर क्वालिफाइड फॉर दैट पर्टिकुलर पर्सन पोजिशन, सॉरी वाई यू शुड बी शॉर्ट लिस्टेड फॉर एन इंटरव्यू. आपको क्यों बुलाना चाहिए, इंटरव्यू के लिए क्यों बुलाना चाहिए, आप उस जॉब को कैसे फिट करोगे, ऑल दीज इंफॉर्मेशन यू नीड टू गिव थ्रू योर जॉब एप्लीकेशन लेटर विच विल बी फॉलोड बाई योर रिज्यूमे. ओके सो हियर इज द फॉर्मेट ऑफ द लेटर, सेंडर्स एड्रेस, एड्रेस ऑफ द एड्रेसी, डेट, सैल्यूटेशन. यहाँ पे आप इफ यू कैन सी दीज आर इन बॉक्सेस. ओके सो इसमें आपने क्या ध्यान रखना है, दैट देयर इज ऑलवेज अ गैप. इसका मतलब ये है कि आपने लाइन यहाँ पे छोड़नी है, ठीक है. ओके सेंडर्स एड्रेस, लाइक आई टोल्ड यू, ये आपका अपना एड्रेस होगा. जब आपने अपना एड्रेस लिख दिया उसके बाद आप एक लाइन छोड़ेंगे, देन यू विल मूव ऑन टू द एड्रेस ऑफ द एड्रेसी, ठीक है. आपने वो लिख दिया, अगेन यू लीव अ लाइन, देन यू राइट द डेट. आई टोल्ड यू हाइपोथेटिकल डेट लिखिए. सैल्यूटेशन मैंने आपको बताया था, सर और मैडम. लीव अ लाइन एंड देन गिव द सब्जेक्ट. सब्जेक्ट आपका इतना क्रिस्प होना चाहिए दैट व्हेन द एग्जामिनर रीड्स इट इमीडिएटली वो समझ जाएगा कि व्हाट इज दिस लेटर अबाउट, चाहे वो किसी भी पोस्ट का हो. देन कंटेंट, सो इंट्रोडक्शन, बॉडी एंड कंक्लूजन, ये तीन चीजें भी होनी चाहिए. सिग्नेटरी या कॉम्प्लीमेंट्री क्लोज, सो इट इज योर्स फेथफुली, और जो भी उस लेटर में नाम होगा दैट यू हैव टू राइट. एंड ऑलवेज रिमेंबर, पहले यहाँ पे एक अपोस्ट्रफी देने का सिस्टम होता था, इजंट इट, यहाँ पे अपोस्ट्रफी दी जाती थी, बट बेटा अब अपोस्ट्रफी नहीं दी जाती है. अब क्या ये बहुत पहले से हो रखा है, वी डोंट पुट अपोस्ट्रफी, सो ऑलवेज कीप इन माइंड कि आप यहाँ पे अपोस्ट्रफी नहीं दे रहे हैं, इट इज रॉन्ग. ओके नेक्स्ट, आफ्टर साइनिंग यू आर सपोज टू मेंशन द हेडिंग एनक्लोजर्स व्हिच विल इंक्लूड द नेम ऑफ द डॉक्यूमेंट्स एंड टेस्टिमोनियल्स अटैच्ड अलोंग विद द कवर लेटर. तो मैंने आपको बताया जॉब एप्लीकेशन है, उसमें सी कवर लेटर होगा आपका, पहले लेटर होगा जिसमें कि आप बताएंगे कि आप कौन हैं और आप किस चीज के लिए अप्लाई कर रहे हैं. उसके बाद दे मे इंक्लूड द फॉलोइंग, तो आपका जो बायोडेटा है, बायोडेटा बताता है कि यहाँ पे क्या क्या चीजें आपके पास में, क्या क्वालिफिकेशंस है. ओके तो इट विल गिव अ ब्रीफ आइडिया टू द जो भी आपका एम्प्लॉय है. इफ आई टॉक अबाउट द एम्प्लॉय, तो एम्प्लॉय को एक आइडिया दे देगा, ठीक है. तो यहाँ पे क्या क्या चीजें हो सकती हैं, फोटोग्राफ, बायोडेटा और सीवी आपका, कॉपीज ऑफ योर सर्टिफिकेट. बायोडेटा और सीवी इज जनरली डिवाइडेड इनटू फोर पार्ट्स, पर्सनल डिटेल्स, क्वालिफिकेशंस, एक्सपीरियंसेस एंड रेफरेंसेस. तो ये चार चीजें आपके बायोडेटा में जनरली पाई जाती हैं, और आप जब बोर्ड में लिख, बोर्ड के एग्जामिनेशन के लिए लिख रहे हैं, तो इस चीज को अटेम्प्ट कीजिएगा, ठीक है. ओके फर्स्ट पार्ट इफ यू रिमेम्बर क्या था, पर्सनल डिटेल्स, इजंट इट. पर्सनल डिटेल में आपका क्या आ जाएगा, नेम, आपका नाम, ओके, योर नेम, फादर्स नेम, योर डेट ऑफ बर्थ, ओके, एड्रेस. डेट ऑफ बर्थ इन द सेंस, यहाँ पे आई टोल्ड यू, ये भी आपका हाइपोथेटिकल हो सकता है, होना चाहिए हाइपोथेटिकल, बिकॉज आप एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से लिख रहे हो, आप जेन्युइनली अप्लाई नहीं कर रहे हो. देन एड्रेस, एज, कॉन्टैक्ट नंबर, ईमेल आईडी, फॉर श्योर ईमेल आईडी लिखना मत भूलिएगा. नेशनैलिटी आप लिखेंगे. मैरिटल स्टेटस यू डोंट हैव टू, एज अ स्टूडेंट आप इसको स्किप करेंगे. एंड देन वी मूव ऑन टू द नेक्स्ट वन, हम क्वालिफिकेशंस पे आते हैं. ओके सो एंड आप नेट में सर्च करेंगे, जो हमारा बायोडेटा होता है उसका फॉर्मेट भी इट कीप्स चेंजिंग, ठीक है. तो एक ये टेबल आप देख रहे हैं, टेबलर फॉर्म में है ये. सो टू स्टार्ट विथ व्हाट डू? वी गो टू दिस नेम ऑफ एग्जामिनेशन. आपने जो भी एग्जामिनेशन पास किया है सारा हाइपोथेटिकल जाएगा यहाँ पे. नेम ऑफ द बोर्ड और यूनिवर्सिटी, नेम ऑफ द इंस्टीट्यूशन, ईयर ऑफ पासिंग, परसेंटेज, ये सारा आपके क्वालिफिकेशन में आता है. ओके क्वालिफिकेशन मस्ट बी रिटन इन टेबुलर फॉर्म विद द अबव मेंशन्ड डिटेल्स, वो आपने कर लिया.
ठीक है. नाउ वी कम टू वर्क एक्सपीरियंस. इट शुड बी रिटन फ्रॉम लेटेस्ट टू द ओल्डेस्ट विथ द ड्यूरेशन. सो ऐसा नहीं है कि आपने जो सबसे पहले किया था. ओके इंस्टेंट डेविल, हाय हाय, हाउ आर यू? Insane Devil, we are discussing job application, one of the important part of your creative writing skill. बेटा हम creative writing skill में आज पहले तो हमने letter to the editor discuss किया था, आज हम job application discuss कर रहे हैं और discuss करने के बाद we have reached till qualification. हमने educational qualification भी deal कर लिया है, उसके बाद हम आए हैं यहाँ पे work experience. तो वर्क एक्सपीरियंस में लाइक आई वाज टेलिंग ऑल योर फ्रेंड्स, हम क्या करते हैं यहाँ पे, हम लेटेस्ट से ओल्डेस्ट पे जाते हैं. तो सबसे रिसेंटली जो आपने किया है पहले आप वो लिखेंगे एंड देन यू विल मूव ग्रेजुअली नीचे जाते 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 फिर जो आपने सबसे पहले किया था काम वहां पे जाओगे. वर्क एक्सपीरियंस, देन यू विल राइट दी अचीवमेंट्स, आपने क्या क्या अचीव किया है, कोई भी प्राइजेस मिले हैं या फिर रिकग्निशन मिले हैं, यू विल राइट दैट. Languages known because world has become a global village. So the more languages you know, the more preference you will be given. Skills, आपके पास क्या skills हैं वो बताना है. Weaknesses, hobbies, references, आपने बहुत जगह काम किया है तो वहां पे कौन कौन आपको recommend और refer कर सकते हैं. Write two names. Declaration, date, place and signature. So this will be your letter. Now, how to attempt a question on job application? कैसे attempt करना है? Okay, good. Nice to know that. Nice to hear that. Okay, make sure you double check for grammatical accuracy and spelling. They carry marks. Yes, like I told you, जो expression वाला column है, जो 2 marks का होता है, उसमें grammatical accuracy और spelling पे marks होते हैं. So if you're not particular about your spelling and grammatical accuracy, you will definitely lose marks. और थोड़ी थोड़ी छोटी छोटी चीजों पे अगर आप focus करते हो, they will fetch you lots of marks. आपको पूरा 5 का 5 marks आपको मिलेगा. It will not go anywhere. Leave adequate number of lines between paragraphs to make it look clean. Yes, so एक लाइन का गैप रख लीजिए. आप जो भी जैसे भी आपका तरीका है, make sure that the distinction between the paragraphs are definitely seen. It shouldn't be mixed up. Underlining the main point is very important, but it is advised to do it after finishing your exam. Use a pencil and scale for underlining. जो भी आपके job application से related question है, जिसको कि आप further letter form में deal कर रहे हैं, वहां पे बेटा आपको जब भी लगे कि ये point आपको highlight करना चाहिए, ठीक है, उसको आप जब revision करते हो ना paper का, उस time पे इन सारी चीजों को underline कर दिया करो. So it makes the paper look very impressive and examiner को एक ये message जाता है that you are very meticulous with your work. Presentation is very important. Yes. Read a lot of letters to get an idea. बहुत सारे sample papers आपको मिलते हैं, बहुत सारी books होती हैं इस time पे reference के लिए. So इन सारी books को पढ़िए, refer कीजिए, practice कीजिए so that you are thorough with all these creative writing skills. Okay. Never mention any of your personal details, that is name, school name or address. This will deduct your marks. Like that is the reason कि आपका जो question paper होता है उसमें आपके लिए details already दी होती हैं. Name दिया होगा, organization जिसको आप लिख रहे हो, आपका जो address होगा, everything is given over there. Date I told you, it can be hypothetical. उसको आप वैसे रखिए, ठीक है. Don't give any personal detail. It is not allowed. Never write in one go. Make sure you follow the right format and make paragraphs. ठीक है, आप लिखते जाइए and उसको एक बार check कर लिए whether you are doing it the right way or not. Okay? Don't use slangs or short forms. They are not allowed. आप slangs, jargons नहीं use कर सकते हैं. Okay? That takes the beauty of the letter. आपका जो फॉर्मल वाला पार्ट होता है, जो फॉर्मल टच होता है आपके पेपर का, वो चला जाता है. स्लैंग्स एंड शॉर्ट फॉर्म मेक्स योर लेटर स्पेशली इनफॉर्मल. तो ये मत कीजिएगा. ट्राई नॉट टू एक्सीड द प्रेस्क्राइब्ड वर्ड लिमिट. आई टोल्ड यू, मैंने आपको शुरू में ही बताया था, वी हैव मैसेजेस. यस इनसेन डेविल, बेटा हमारे यहाँ पे क्लास होगा 5:30. आई विल स्टार्ट विथ अनदर क्लास.
which will be continuation of Vistas. Vistas का continuation है बेटा जो हमने कल किया था, ठीक है. So there I was teaching, मैं कल वहां पे पढ़ा रही थी आपको द एनिमी. तो हम द एनिमी कंटिन्यू करेंगे. हमारा जो लास्ट जहां हमने वो चैप्टर कंप्लीट चैप्टर छोड़ा था, दैट वॉज योर वहां पे जब टॉम इनके घर में आ जाता है, द अमेरिकन प्रिजनर इज ब्रॉट होम. तो उसके आगे फिर क्या होता है, उसकी सर्जरी शुरू होती है. देयर आफ्टर विल कंटिन्यू. सो दैट क्लास इज आफ्टर 5:40, ठीक है. Okay, try not to exceed the prescribed word limit of 150-200 words. Stick to the word limit. Beta, I have been telling you previous two classes mein bhi, and aapko bataya tha, 5-10 words ka plus minus is acceptable, but you cannot because people may not read it also. Theek hai? So be particular about this as well. Ye batao, like, share, subscribe kiya ki nahi kiya hai? Nahi kiya hai to kar lo and call all your friends also. उनको व्हाट्सएप पे मैसेज ड्रॉप कीजिए फटाफट एंड टेल देम टू जॉइन द क्लास. ओके, वी आर गोइंग टू स्टार्ट विद एन इम्पॉर्टेंट पार्ट ऑफ योर लेटर राइटिंग. ओके, एप्लीकेंट कॉन्टैक्ट इन्फॉर्मेशन, ठीक है. सो यहाँ पे एक मैंने आपको सैंपल दिया हुआ है. यहाँ पे है एप्लीकेंट का कॉन्टैक्ट इन्फॉर्मेशन, 2343 ब्लैंकशिप रोड, ब्लैक्सबर्ग, ठीक है. देन यू हैव डेट, देन यू हैव सिल्विया जिसको आपने भेजना है उसका एड्रेस है, फिर यू हैव सब्जेक्ट एंड देन यू हैव सैल्यूटेशन एंड देन दिस इज द बॉडी. ओके, फिर वो आप, ये आ गया आपका मिडिल पैराग्राफ एंड देन यू हैव फाइनल पैराग्राफ एंड देन वी हैव कॉम्प्लीमेंट्री क्लोज. सो दिस इज वॉट योर लेटर इज गोइंग टू बी लाइक. कॉन्टैक्ट इन्फॉर्मेशन है हमारा, जो कि हमारा सेंडर्स एड्रेस होता है. देन हमारा डेट है, सेंडर्स रिसीवर्स एड्रेस है, सब्जेक्ट है, सैल्यूटेशन है, ब्रेक इनटू पैराग्राफ है. देन वी हैव मिडिल पैराग्राफ, वी हैव कॉम्प्लीमेंट्री क्लोज एंड वी हैव फाइनल पैराग्राफ. ओके, हियर आई हैव टेकन फ्यू सैंपल. यहाँ पे मैंने कुछ एग्जाम्पल्स लिए हैं आपके साथ डिस्कस करने के लिए, सो दैट हमारे यहाँ बोर्ड का जो पैटर्न होता है उस पर हम कैसे डील करते हैं क्वेश्चन से, दैट यू विल बी एबल टू नो. ओके, सो इट सेज रीड द एडवर्टीजमेंट, दिस इज फॉर द पोस्ट ऑफ एन इंग्लिश टीचर. ओके, सो इट सेज, उसके पहले बेटा मैं आपको यहाँ पे दो चीजें बता देती हूँ. मैंने यहाँ दो तरह के सैंपल्स लिए हैं. एक सैंपल होगा जो कि विदाउट बायोडेटा होगा एंड द अदर वन वुड बी विथ अ बायोडेटा और रिज्यूम. सो हियर इट इज, रीड द एडवर्टीजमेंट गिवन बिलो एंड राइट अ लेटर अप्लाइंग फॉर द जॉब. ओके, सो द जॉब इज पोस्ट ऑफ एन इंग्लिश टीचर. Also, give your detailed resume to be sent along with the letter. You are Praveen Kumar of 95 HAL Colony, Bengaluru. Okay. See, you can see the advertisement given over here. तो पहली चीज जो आपने नोटिस करनी है वो ये है कि यहाँ पे आपके पास क्या क्या इंफॉर्मेशन है. मैंने आपको बोला था इसका ध्यान रखिएगा. So let's have a look at this. So it says wanted post graduate teachers in English. So, क्या है यहाँ पे, चाहिए क्या यहाँ पे, चाहिए पोस्ट ग्रेजुएट टीचर्स इन इंग्लिश टू टीच सीनियर सेकेंडरी क्लासेस इन अ रेप्यूटेड स्कूल इन बेंगलुरु. कहाँ है, बेंगलुरु में. कैंडिडेट शुड हैव अ मिनिमम ऑफ थ्री एक्सपीरियंस, थ्री इयर्स टीचिंग एक्सपीरियंस एंड यू कैन अप्लाई टू, अप्लाई टू विच बॉक्स. यस, एड्रेस दिया हुआ है ना बेटा, देखो यहाँ पे, apply to box number 178 care of the Deccan Herald, Bengaluru 500015. So this is the advertisement for post of PG teacher in English at a school in Bengaluru. तो हम कैसे attempt करेंगे, पहली चीज हमारी यहाँ पे क्या है, yes we'll discuss that. So the first thing that you have here is द एड्रेस, ठीक है. ये है हमारा सेंडर्स एड्रेस. आप हो सेंडर्स, सेंडर, तो सेंडर का एड्रेस है ये.
Okay, this is sender's address, isn't it? Box number 178, care of the Deccan Herald. ओके दिस इज द रिसीवर्स एड्रेस. हम सीधा यहाँ रिसीवर्स एड्रेस की बात कर रहे हैं. तो ये क्या है, बॉक्स नंबर 178, केयर ऑफ द डेक्कन हेराल्ड, बेंगलुरु. सब्जेक्ट क्या है हमारा, एप्लीकेशन फॉर द पोस्ट ऑफ ग्रेजुएट टीचर इन इंग्लिश. एंड देन डियर सर, दिस इज इन रिस्पॉन्स टू योर एडवर्टीजमेंट. सो कीप इन माइंड, ये बहुत ही जरूरी होता है कि हम उस एडवर्टीजमेंट को रेफर करें जिसको लेके हम ये लेटर लिख रहे हैं. ठीक है, सो व्हाट डू यू राइट, This is in response to your advertisement in the Deccan Herald dated 15th March 20. आप अपना date I told you hypothetical हो जाएगा. For the post of postgraduate teacher, isn't it? In English, I am an MA MPhil in English. I have a good command over the language and am also well grounded in communication skills. I am enclosing here with a copy of my resume. Yours faithfully, Praveen Kumar, enclosed resume. So I told you कि आप जो भी डॉक्यूमेंट अटैच करेंगे, आपका जो कवर लेटर होगा उसमें उसका डिस्कशन, उसका मेंशन जरूर होना चाहिए. So the resume here says name, date of birth, address, telephone. So everything here is given in the question paper. कुछ भी अपना नहीं दिया है स्टूडेंट ने, ये सारा इंफॉर्मेशन उसने यहां से लिया है, which was प्रवीण कुमार ऑफ 95 HL कॉलोनी बेंगलुरु 2009, है ना. तो ये पूरा डिटेल देखो बेटा, यहाँ पे उसने दिया हुआ है लैंडलाइन टेलीफोन, उसने हाइपोथेटिकल दिया है, मोबाइल भी उसका हाइपोथेटिकल ही है. नेशनैलिटी इंडियन, मैरिटल स्टेटस सिंगल. एंड देन इट कम्स टू एजुकेशनल क्वालिफिकेशन, फिर वो अपना एजुकेशनल क्वालिफिकेशन लिख रहा है. 1998 से 2006 एक्सपीरियंस इज ऑल्सो रिटन, फोर ईयर्स टीचिंग एक्सपीरियंस विद डीएवी सीनियर सेकेंडरी स्कूल श्रीवनंतपुरम इन टीचिंग सीनियर सेकेंडरी क्लासेस. ओके, नेक्स्ट हियर इज अनदर सैंपल विच इज फॉर द पोस्ट ऑफ रिसेप्शनिस्ट. तो ये जो हमारा लेटर है, दिस इज फॉलोइंग एग्जैक्टली द फॉर्मेट जो मैंने आपको अभी थोड़ी देर बताया था. उस फॉर्मेट में क्या बताया था मैंने, बताओ क्या बताया था. यस, आई हैड टोल्ड यू सेंडर्स एड्रेस आएगा, डेट आएगा, फिर रिसीवर्स एड्रेस आएगा, फिर सब्जेक्ट आएगा, सैल्यूटेशन आएगा, एंड देन योर बॉडी ऑफ द लेटर विल स्टार्ट, इजंट इट. सो लेट्स रीड द क्वेश्चन. यू आर शिल्पा और समीर लिविंग इन बेंगलुरु. You have just completed your studies and looking for a job. While browsing through Hindustan Times of 26-120, year is not mentioned, you come across the following advertisement. Choose a post for which you think you are suitable. Send your application in response to this advertisement. So your application will be based on the advertisement which is given over here in your question paper. Okay, let's read it, what it says. An upcoming food processing unit in Golagaon requires the following staff. So, ये multiple staff के vacancy आई है. Food technology, accountant and receptionist. It reads, food technologist, 2 years degree diploma in food technology, having 1 to 2 years lab experience. Accountant, BCom with minimum experience of 4 to 5 years in a manufacturing concern. And conversant with BAT laws. Okay, then receptionist, young female candidate, fluent in English with good communication skills and proficiency in computer, net surfing with 2 to 3 years experience. Please send your detailed resume within 7 days to the manager, fancy food sector, 68 Golagaon. तो अब देखो आपको यहाँ पे क्या क्या details मिल गए. ओके, लेट्स टॉक अबाउट द डिटेल्स फर्स्ट, जो कि आपको क्वेश्चन पेपर से एक्सट्रैक्ट करने हैं या फिल्टर आउट करने हैं. ओके, सो द नेम, इजंट इट, कॉम्प्लीमेंट्री क्लोज में क्या चाहिए होता है, नेम, शिल्पा और समीर डिपेंडिंग ऑन द जेंडर. देन प्लेस इज बेंगलुरु, इजंट इट, और कहां से लिया है आपने ये एड, आपको कहां मिला, हिंदुस्तान टाइम्स, डेट आपका यहाँ पे दिया है, ईयर इज नॉट मेंशन दो. ओके, नाउ व्हाट आर यू गेटिंग हियर,
यहाँ पे तीन पोस्ट के लिए ये एडवर्टीजमेंट आया है. यू कैन चूज टू राइट फॉर एनी ऑफ दिस. ओके, जो भी क्वालिफिकेशन है. नाउ द नेक्स्ट थिंग दैट यू हैव हियर इज यू हैव द रिसीवर्स एड्रेस एज वेल. आपके पास रिसीवर का भी एड्रेस है. चलो लेट्स स्टार्ट विद आवर लेटर एज पर द फॉर्मेट जो हम सीबीएसई में फॉर्मेट फॉलो करते हैं उसके अकॉर्डिंगली डिस्कस करेंगे. अब 47 नेताजी एवेन्यू बेंगलुरु. सो ये किसका एड्रेस है? ये शिल्पा या समीर का एड्रेस है. ओके, नाउ नेक्स्ट. अब क्या जाता है? डेट 28 जनवरी. द एडवर्टीजमेंट इज ऑफ 26th. हमने उसके आगे का डेट दिया है. ओके, द मैनेजर. लेटर लिखना किसको है? रिसीवर कौन होगा? मैनेजर, फैंसी फूड, सेक्टर 68, गोलागांव. ठीक है बेटा, इतना तक समझ आ गया. हम ये करेंगे. अगर एड्रेस नहीं दिया है, जो कि जैसे यहाँ पे देखो, यहाँ पे एड्रेस नहीं दिया है, सिर्फ बेंगलुरु दिया है, तो यहाँ पे एक हाइपोथेटिकल यहाँ पे एड्रेस दे दिया है. नाउ देन वी हैव सब्जेक्ट. ओके, सो यहाँ पे तीन चीजें दी है. सब्जेक्ट में आप अगर किसी भी इनमें से अप्लाई करना चाहते हो, यू वॉन्ट टू अप्लाई फॉर एनी वन ऑफ दीज, सो यू विल चूज इट. एप्लीकेशन फॉर द पोस्ट ऑफ अकाउंटेंट और फूड टेक्नोलॉजिस्ट और रिसेप्शनिस्ट. सो द पर्सन हियर हैज टेकन दिस टॉपिक, रिसेप्शनिस्ट. नाउ हाउ डज इट स्टार्ट? दिस इज योर सैल्यूटेशन. ये आपका सैल्यूटेशन है. सो सैल्यूटेशन हो गया, सब्जेक्ट हो गया, हमारा एड्रेस हो गया, डेट हो गया, सेंडर्स एड्रेस हो गया. With reference to your advertisement in Hindustan Time, reference जरूर देना. This is very important. आपने कहाँ से ये उठाया है, वो दिया होता है आपके question paper में. Please mention that. उसको mention कीजिए. Dated 26/1/20. Date यहाँ पे दे सकते हैं आप. I offer my services as a receptionist in your firm. My brief resume is as given below. Name Shilpa Agarwal, age 24 years, educational qualifications, bachelor in computer application, Delhi University, diploma in spoken English, IELTS, diploma in communication skills, Cambridge. Okay, so what did the post ask for? It asked for a young female candidate fluent in English. So she is diploma in English and diploma in communication skills. So she is fluent in English and she has good communication skills. Two criteria meet ho gaye. Proficiency in computer net surfing with 2 to 3 years of experience. So she is a bachelor's in computer application from Delhi University, isn't it? This also is met. 2 to 3 years experience. Worked as a receptionist at Hotel Taj for 2 years. Worked as a computer instructor in ITI Karnal. So either way she is meeting all the criteria. Besides, I have a perfect command over spoken English and I'm quite proficient in computer applications as well as net surfing. So this person is giving extra information. This is your application which is without a proper bio data. ठीक है बेटा, आप ऐसा अगर आपके क्वेश्चन पेपर में आपको ये नहीं बोल रहा है कि आप प्रॉपर बायोडेटा दीजिए, ठीक है, दैट इज एक्सेप्टेबल, बट आपको अपने क्वालिफिकेशंस जरूर बताने. ठीक है, इतना क्वालिफिकेशन आप देंगे इफ द क्वेश्चन इज नॉट आस्किंग यू फॉर अ प्रॉपर बायोडेटा. अगर मांगेगा तो उसका फॉर्मेट मैंने आपको बताया था कि वो कैसे होगा, क्या क्या चीजें उसमें चाहिए. ओके, सो बिसाइड्स आई हैव अ परफेक्ट कमांड. सो शी इज गिवन लिटिल एक्स्ट्रा डिटेल अबाउट herself कि उसको क्या क्या और आता है. I have a pleasing personality and have all the confidence required for the post of a receptionist. I hope you will find in me a very suitable candidate. So from her end she is trying to make this letter a very impressive one, so much so that the interviewer feels like calling this candidate for interview. And then your complimentary close, yours faithfully, Shilpa Agarwal. Okay, this is how the letter has started and this is how the letter is ending. Okay, so your cover letter, जैसे आपका cover letter मैंने आपको उस time पे बताया था, cover letter का ये देखो कैसे लिखते हैं हम. Again, आपका address लिखा हुआ है, sender का, date दिया है, to the manager, BSNL, ये भी दिया हुआ है. Dear sir, I would like to offer my candidacy for the post of customer care executive that you have advertised in the Times of India. So, आप देखो यहाँ पे जो source of advertisement है वो भी mention किया हुआ है.
पोस्ट भी यहाँ पे मेंशन किया हुआ है. आई जस्ट कंप्लीटेड माय डिप्लोमा इन कम्युनिकेशंस फ्रॉम स्टेट पॉलिटेक्निक. आई वाज ग्लैड टू सी दैट यू डोंट इंसिस्ट ऑन एक्सपीरियंस. इफ सिलेक्टेड दिस वुड बी माय फर्स्ट जॉब. आई एम सिंसियर ऑनेस्ट एंड हार्ड वर्किंग पर्सन विद फ्रेंडली नेचर. आई एम एनक्लोजिंग माय सीवी हियर बाय एंड लुक फॉरवर्ड फॉर अ फेस टू फेस इंटरेक्शन टू डिस्कस द पोजिशन फर्दर. सिंसियरली योर्स, हैरी फ्रेंडेस. ओके, सो व्हाट हैपेंस, यहाँ पे आपके एक छोटा सा सैंपल है ऑफ कवर लेटर. ओके, आई एम गिविंग यू लेटर ऑफ एप्लीकेशन हियर. आपको मैंने एक लेटर ऑफ एप्लीकेशन फॉर प्रैक्टिस दिया है विच विल बी योर होमवर्क फॉर टुनाइट. इट सेज यू आर अपूर्वा लिविंग एट B120 मालविया नगर चेन्नई. Read the advertisement given below and write a letter to the advertiser applying for the job. Also give your detailed resume which you would send along with your letter of application for the job. देखो बेटा, मैंने आपको बोला था ना, यहाँ पे क्या क्या डिटेल दिया हुआ है. Your address, your name, your address is given over here. ठीक है, and then you have to write a letter to the advertiser applying for the job. Okay? And then you will give your detailed resume also. आपका biodata आपने देना है along with the application of the job. That is cover letter के साथ अपने resume या biodata भी आपने देना है. And now what it reads? It reads wanted an experienced trained postgraduate teacher details. Receiver का address है हमारे पास में, receiver का नाम है, receiver का address we have. ठीक है, then it says that we need to give a detailed resume also. And then what is your subject going to be? Application for the post of postgraduate teacher in chemistry. Okay, then you have receiver's address as well. So these 1, 2, 3, 4, 5 details are there. You have to draft a letter. और लेटर ड्राफ्ट कीजिए और मुझे भेजिएगा. कोई भी इशू आपके पास आ रहा है तो प्लीज डिस्कस इट विथ मी. हम डिस्कस करेंगे इस चीज को. ठीक है, एनी प्रॉब्लम इफ यू हैव प्लीज आस्क बेटा, पूछ लीजिए प्रॉब्लम है अगर कोई तो. ड्रॉप अ मैसेज इन द चैट बॉक्स. आई एम हियर विथ यू. फर्दर डिस्कशन, एक रिविजन भी मैं कर दूंगी आपके साथ में इफ एट ऑल देयर इज अ प्रॉब्लम. Guys, that's all for today. Happy learning. It was great being with you and it is always a pleasure teaching you and interacting with you. Thank you for all your help and support. Do like, share and subscribe. Okay, you can find me there at the link is given over there. Mera jo bhi classes hain, uske link diya hua hai. Then my referral code is here. You can drop this referral code in subscription. Get 10% discount and be a part of the learning community. Thank you so much for being with me and have a great day. See you. My next class is at 5:40 and I will be waiting for you.